ये मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर करके मंगवाया है। सबवूफर है, उसका बॉक्स ऐसी हालत में आया है। अभी इस ओर से तो ठीक है, लेकिन दूसरी साइड में ये थोड़ा टूटा हुआ है। पता नहीं अंदर से कैसा आएगा, तो मैं भी उसको खोल के उसका अनबॉक्सिंग करके आगे वीडियो बनाता हूँ। चलो एक बात तो उसमें अच्छी है, इसने बॉक्स के अंदर बॉक्स रखा है, इसलिए कुछ डैमेज नहीं होगा ऐसा लगता है। ये इंडिया की कंपनी है और उसका जापान का कुछ डिज़ाइन से बनाया हुआ है, तो मैं उसको खोल के आपको दिखाता हूँ। सो ये उसका पूरा नाम और उसका जो डिटेल है वही है। उसका यूनिट प्राइस 5500 रुपीज़ है। मुझको 4000 में अमेज़ॉन से मिला है ये। उसका डीबी 90 डीबी है, जो JBL में 90 डीबी आता है वही डीबी है। और उसका टेक्नोलॉजी फ्रॉम जापान का उसको टेक्नोलॉजी है, मेड इन इंडिया है, टेक्नोलॉजी उसका जापान का है, इसलिए मैंने ख़रीदा है। उसके बहुत रिव्यू नहीं थे, सिर्फ अमेज़ॉन पे उसके 5 रिव्यू थे, ज़्यादा रिव्यू नहीं थे। फिर भी मैंने उसको ख़रीद लिया है। उसको 12 इंच 310 मिलीमीटर का उसका टोटली डायामीटर है। तो अभी उसको खोल के उसका रिव्यू करेंगे, कैसा है पता चलेगा। बाकी का सब मैंने आपको दिखा दिया है कैसा है। तो अभी उसको खोलता हूँ मैं और देखते हैं अंदर से कैसा आता है। ये उसके पीछे का भाग है जो मैंने गलत साइड से बॉक्स खोल दिया है, लेकिन कोई बात नहीं है। तो ये मैग्नेट पर ऐसा लिखा हुआ है, टेक्नोलॉजी फ्रॉम जापान का। उसका टेक्नोलॉजी जापान का बनाया हुआ है। पैकिंग बहुत अच्छा किया हुआ है, साथ में स्क्रू दिए हुए हैं। इतने अच्छे एक्सपेंसिव स्क्रू नहीं है, लेकिन भी अच्छे हैं। तो दिया है साथ में वारंटी कार्ड दिया है उसका। तो अभी उसको सीधा करके मैं बाहर निकाल के दिखाता हूँ कैसा है। तो दोस्तों ऐसा बनाया हुआ है, ये पूरा कुछ अच्छी तरह से बनाया हुआ है, दिखता है। ये बॉस रबर नहीं है, रबर जैसा ही कुछ लगाया हुआ है, लेकिन लगता है बहुत अच्छा बनाया हुआ है। कोई डैमेज ज़रा भी नहीं हुआ, इतना अच्छी बात है। ये उसका गैस्केट भी बहुत अच्छा दिया हुआ है। तो इसको पूरा दबा के देख लेते हैं। लगता है अच्छा पंच देगा ये, क्योंकि मैं बहुत रिव्यू नहीं थे, उसके 5 रिव्यू थे, फिर भी मैंने ले लिया। चलो ले लेते हैं। चलो उसको उल्टा करके अभी आपको दिखा देते हैं ये कैसा है। ये उसको उल्टा करके भी मैंने आपको दिखा दिया। ये एयर का लिए दिया हुआ है, ये डबल मैग्नेट है, बहुत बड़ा मैग्नेट है उसका। और अभी उठा सकते नहीं उठा सकते पता नहीं है, कोशिश तो कर रहा हूँ भाई। तो ये उसका अंदर का स्पाइडर है। चलो उसके ऊपर रख के मैं कर देता हूँ। चलो तो मैं अंदर से आपको स्पाइडर दिखा देता हूँ। ऐसा स्पाइडर है अंदर से, देख लो आप। ऐसा बहुत बड़ा स्पाइडर दिया हुआ है, अब देख लो। इसका एक भी रिव्यू नहीं था यूट्यूब पर, मैंने देखा यूट्यूब पर, तो मैंने बोला चलो मैं ही कुछ बना देता हूँ। वैसे मुझे सबवूफर का बहुत शौक़ है होम थिएटर के लिए, इसलिए मैं सबवूफर ख़रीदता हूँ। और ये बहुत अच्छा दिया होस्ट। किसी का मैंने रिव्यू में कंप्लेन सुना था कि वो बहुत ये 2 स्ट्रिंग दिया है बहुत छोटा है,
तो बार बार टूट जाता है, ऐसा किसी ने लिखा हुआ था। मुझे पता नहीं टूट जाएगा नहीं टूट जाएगा, लेकिन थोड़ा लंबा दिया होता तो अच्छा था, लेकिन लंबा नहीं है। लेकिन ये काफ़ी बेस्केट उसका काफ़ी मजबूत दिया हुआ है। तो ये अंदर से उसका कॉइल भी बहुत बड़ा दिखता है, आप देख सकते हैं अंदर से कॉइल बहुत बड़ा है और बहुत अच्छी तरह से बनाया है, देख लो। तो अभी ये आपने देख लिया इस तरह से बनाया है। ये उसका पूरा अंदर से ऐसा है, देख लो। ये अंदर से ऐसा बनाया और कॉइल उसका बड़ा है, बहुत बड़ा कॉइल है। JBL से वो लिखने वाले ने लिखा था कि JBL से अच्छा है ये। DB तो दोनों का सेम ही है, 90 dB है, लेकिन उसने बोला था JBL से ये अच्छा है। आशा रखता हूँ अच्छा हो। चलो, तो ये आपने देख लिया, इस तरह से ये बनाया हुआ है। प्रोनाउंड कंपनी है उसकी, ड्राइविंग विथ प्लेजर ऐसा लिखा है। तो अभी ये वीडियो में यहाँ रोक देता हूँ। और एक बात मुझे बतानी है आपको, ये एम्पलीफायर है वो 8 ओम्स के स्पीकर को सपोर्ट करता है, 4 ओम्स को सपोर्ट नहीं करता। उसमें सिर्फ 8 ओम्स का सब वूफर लगता है, और ये सारे सब वूफर 4 ओम्स 4 ओम्स के होते हैं, इसलिए उसका आवाज़ ज़्यादा बढ़ाते हैं तो अंदर से फट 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 आवाज़ आना लगता शुरू हो जाता। इसलिए मैं ज़्यादा आवाज़ उसका बढ़ा नहीं सकता, इसलिए मुझे बार बार वॉल्यूम को सेट करना पड़ता है। अगर 8 ओम्स का सब वूफर है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये 4 ओम्स का, इसलिए उसका करंट उसको ज़्यादा पड़ता है, और 8 ओम्स का होता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी 8 ओम्स का तो कोई सब ऊपर बनाते नहीं है, मेरे पास कुछ है जो 8 ओम्स के, बाकी के सब 4 ओम्स के ही सब ऊपर आते हैं, इसलिए मुझे बार बार उसको सेट करना पड़ता है। बाकी सब ऊपर में कोई ख़राबी नहीं है, क्योंकि ये एम्पलीफायर होम थिएटर यूज़ के लिए है, कार के यूज़ के लिए नहीं है। कार के यूज़ के लिए जो आते हैं उसमें 2 ओम्स और 4 ओम्स का सेटिंग होता है, उसमें सेटिंग नहीं है, उसमें सिर्फ 8 ओम्स का सेटिंग है, इसलिए मुझे बार बार सेट करना है। तो कोई सवाल ऐसे करते हैं, भाई ये बार बार आवाज़ लो फुल क्यों करते हैं, बार बार वॉल्यूम कम ज़्यादा क्यों करते हो, इसलिए मुझे करना पड़ता है, क्योंकि सब वूफर उसका पावर करंट होल्ड नहीं कर सकता, क्योंकि सब वूफर 4 ओम्स का है और उसका एम्पलीफायर 8 ओम्स का है, और मेरे पास 4 ओम्स का एम्पलीफायर है लेकिन 100 वॉट का है। इसके ऊपर ये काम नहीं करेगा क्योंकि ये ज़्यादा वॉट का है।
तो दोस्तों आपने देख लिया, ये मैंने सिंपल सा साउंड टेस्ट किया है, कोई प्रोफेशनल साउंड टेस्ट नहीं किया, जस्ट बताने के लिए, जस्ट ओनली फॉर आइडिया लेने के लिए ही साउंड टेस्ट किया है। कोई प्रोफेशनल, मेरे पास कोई इक्विपमेंट नहीं है जिससे मैं परफेक्ट आवाज़ बना सकूं, लेकिन सिर्फ ये टेस्टिंग के लिए मैं साउंड टेस्ट करके आपको दिखाता हूं, जिससे थोड़ा सा आपको आइडिया आए। कुछ कमेंट में लिखते हैं बाइस बजाओ, ज़्यादा बजाओ, आवाज़ बढ़ाओ। भाई मैं कुछ ऐसा कुछ मैं नहीं करता, मैं तो सिर्फ होम थिएटर के लिए ये सब ऊपर ख़रीदता हूँ, और ख़रीदता हूँ तो उसका रिव्यू भी बना के, उसका वीडियो उतार के यूट्यूब पर रख देता हूँ, जिससे किसी को वीडियो काम आए। क्योंकि मुझे जब ख़रीदना होता है तो कोई वीडियो मुझे नहीं मिलता, तो मैं अपने शौक़ के लिए वीडियो बनाता हूँ, और उसके साथ आपका भी शौक़ नए नए सब ऊपर देखने का होता है, कैसा होता है वो आपको भी आनंद आता होगा। ओके, तो यही मैं वीडियो ख़त्म करता हूँ। दूसरा वीडियो उसको इंक्लोजर में डालेंगे तो साउंड कुछ और होगा। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।